दोस्तों आज आपणे जोवा आवी गया छीए राजस्थान ना जैसलमेर नो ऐतिहासिक एक एवो किल्लो के ज्यां मात्र क्षत्रियो एटले के राजपूतो अने ब्राह्मणों ने ज रहेवानी परवानगी छे। वर्षो जूना आ किल्लामां आजे पण 5-6 हजार लोको रहे छे, परंतु आ तमाम लोको क्षत्रियो तेमज ब्राह्मणो ज छे, अन्य कोई ज्ञाति के पछी धर्मना लोको आ किल्लामां रहेता नथी। तो आजना वीडियोमां जैसलमेर नो आ किल्लो आपणे फरीशुं अने जाणीशुं तेनो इतिहास। आ विश्वनो एकमात्र एवो किल्लो छे के ज्यां आजे तारीखे पण लोको रहे छे। जी हां, महाराजो तो नहीं रहता, परंतु लोग रहे छे, એટલે કે જ્યાં લોકો રહેતા હોય એવો કિલ્લો વિશ્વનો આ એકમાત્ર છે। तो અત્યારે આપણે આવી ચૂક્યા છીએ જેસલમેરના આ કિલ્લામાં। આ કિલ્લો ફરવા માટે તમારે એક પણ રૂપિયાની ટિકિટ લેવાની નથી, કારણ કે અહીંયા ફરવાનું બિલકુલ ફ્રી છે। દોસ્તો, આ તમને જે પણ ઘરો દેખાય છે, જો જે પણ બિલ્ડિંગ્સ દેખાય છે, એ એવી જગ્યા છે કે જ્યાં આજની તારીખે પણ લોકો રહે છે। મોટાભાગના જે કિલ્લાઓ છે, પછી તે રાજસ્થાનના હોય, ગુજરાતના હોય કે અન્ય રાજ્યોના, ત્યાં મોટાભાગના સરકારની અંડરમાં હોય છે અથવા તો ફરવાનું સ્થળ બનાવી દેવામાં આવ્યું હોય છે। આ પણ એક ફરવાનું સ્થળ છે, પરંતુ અહીંયા આજની તારીખે પણ લગભગ 5,000 જેટલા લોકો રહેતા હોવાની એક વાત છે। એક રીતે એક નાનું તો શહેર જ છે જે કિલ્લાની અંદર વસેલું છે। એવું નથી કે માત્ર માણસો જ અહીંયા લાવું છે। જુઓ, અહીંના જે લોકો રહેતા હશે એ ટ્રાન્સપોર્ટેશન માટે બાઇકનો યુઝ કરે છે, બાકી તમે આવી બાઇક પર ભાડે અહીંયા કરી શકો છો જેસલમેરનો કિલ્લો જોવા માટે। આ કિલ્લાના ઇતિહાસ અને તેની બનાવટ વિશે અમારા ગાઈડે પણ ઘણી બધી મહત્વની જાણકારી અમને આપી હતી। જેસલ જો નામ થા, યે અમાર જે સબસે પહેલે મહારાજા હુએ હે મહારાવલ જેસલ, ઉનકા નામ થા, હી વાઝ ધ ફાઉન્ડર ઓફ જેસલમેર, ઓર મેરુ નામ થા માઉન્ટેન કા, ક્યોંકિ યે જો કિલ્લા હૈ યે મેરુ પર્વત કે ઉપર બના હૈ, ઇસલિયે જેસલ ઓર મેરુ કો મિલા કે જેસલમેર હુઆ હૈ। 1156 બિટવીન 12th સેન્ચુરી મેં महारावल जैसल ने इस फोर्ट का निर्माण किया था, और इस फोर्ट को बनने में 49 ईयर्स लगे थे। 1205 में ये बन के तैयार हुआ था। जैसलमेर का जो ये किला है, ये राजस्थान का सबसे पुराना किला है। जोधपुर, जयपुर, उदयपुर, चित्तौड़, ये सारे किले बाद में बने हैं 14th, 15th, 16th सेंचुरी में, लेकिन ये फोर्ट 12th सेंचुरी में बन गया था। जैसलमेर का किला राजस्थान का सेकंड नंबर का सबसे बड़ा किला है एरिया के हिसाब से। जो सबसे बड़ा है वो है कुंभलगढ़ का, क्योंकि कुंभलगढ़ का फोर्ट है वो करीबन 3.5 किलोमीटर स्क्वायर एरिया में है, जबकि जैसलमेर का जो किला है ये लगभग 3 किलोमीटर के अंदर है। परंतु जैसलमेर का फोर्ट दुनिया का एकमात्र फोर्ट है जो लिविंग फोर्ट है। इस किले में आज भी करीबन 350 परिवार, जिनकी टोटल आबादी 4,000 से ज़्यादा है, और ये जो 4,000 लोग हैं ये खाली दो ही कास्ट के लोग हैं। 60% ब्राह्मण है, 40% क्षत्रिय राजपूत है। इसके अलावा और कोई कास्ट ना पहले रहती थी और ना आज रहती है। दोस्तों, जैसलमेर अने राजस्थान ना घणा बधा शहरों नी जे संस्कृति छे, एक वस्तु तमने हुं खास देखाड़वा मांगीश। जो अहीं घर छे अने घरनी बहार छे लग्ननी कंकोत्री। જેવી રીતે લગ્ન પર આપણે કંકોત્રી છપાવીએ અને મહેમાનોને વેચીએ, અહીંયા એ તો થાય છે, સાથે સાથે જે ઘરમાં મકાન હોય એ ઘરની બહાર જો આખી કંકોત્રી છાપી દેવામાં આવે। આ દિવાલ છે, જો આ વિવાહ યોગિતા સંઘ લખનજી, જો આખી ડિટેલ અહીંયા આવી જાય છે। લગ્ન ક્યારે હતા? 9/2/2020માં, અત્યારે 2023 ચાલે છે। તો આ જ્યાં સુધી આ ઘર રહેશે ત્યાં સુધી આ પેઇન્ટિંગ અહીંયા રહેશે, આ કંકોત્રી રહેશે। જુઓ, અહીંયા એક બીજું મકાન છે, જો અહીંયા 2009માં કોઈના લગ્ન થયા હશે આ ઘરમાં જે રહેતા હશે એના। તો અહીંની આ સંસ્કૃતિ છે કે જ્યાં ઘરમાં જેના લગ્ન થાય એનું નામ વગેરે અહીંયા છાપવામાં, આખી ડિટેલ। ગુજરાતમાં લગભગ કોઈ જગ્યા છે નહીં, પણ રાજસ્થાનમાં છે આ। તો દોસ્તો, જેસલમેરનો જે કિલ્લો છે, ગઢ છે, એમાં બસ આવી નાની નાની ગલીઓ છે કે જ્યાં આજે પણ લોકો રહે છે। ખાસ કરીને જેવી રીતે ગાઈડે કહ્યું હતું કે મોટાભાગના લોકો બે જ કાસ્ટના છે, એક છે બ્રાહ્મણ અને એક છે ક્ષત્રિય રાજપૂત। ઉપરની તરફ જો બડી બિલ્ડિંગ દેખ રહે ના ફ્લેગ કે સાથ મેં, ये ओल्ड पैलेस है महाराजा का। ये देखिए जो बाहर की तरफ ये झरोखे लगे हुए हैं, ये पूरे सैंड स्टोन के बने हुए हैं, हैंडमेड काम किया हुआ है। और कॉर्नर में जो अम्ब्रेला है वो क्वीन पैलेस है। उसके अलावा ये फोर्ट की जो लास्ट सेकंड वॉल है, जिसके ऊपर आप देखो ये लंबे पत्थर और गोल पत्थर रखे हुए हैं, ये एज ए सिक्योरिटी के लिए रखे गए थे कि पुराने जमाने में जब कभी भी अटैक होता था तो फोर्ट के गेट बंद होते थे, तो ये लोग रस्सियों के सहारे यहाँ से चढ़ने की कोशिश करते थे, और जैसे इनको नज़दीक आता देखते थे ये उनके ऊपर पत्थर फेंक के उनको वहीं मार के ख़त्म कर देते थे। तो ये एज ए सिक्योरिटी के हिसाब से बनाया गया था। और ये जो स्क्वायर देख रहे हैं कोटियाज, ये फोर्ट का सबसे बड़ा स्क्वायर है। इसको बोलते हैं दशहरा चौक, क्योंकि पुराने जमाने में और आज भी
जैसलमेर में दो ऐसे फेस्टिवल है जो आज भी हम लोग हमारे राजाओं के साथ में मिल के मनाते हैं, और ये दो फेस्टिवल है, इनमें एक आता है गणगौर, नाम सुना हो, ये होली के बाद आता है, और दूसरा जो सबसे बड़ा त्यौहार होता था वो होता था दशहरे का, जो अब आएगा। कहते हैं 1974 से पहले पूरे इंडिया में जैसलमेर का जो दशहरा था ये मैसूर के बाद दूसरे नंबर का सबसे पॉपुलर दशहरा हुआ करता था, क्योंकि मैसूर में 10 दिन का सेलिब्रेशन होता था, यहाँ अष्टमी नवमी दसवीं 3 दिन मेला लगता था। इस तीनों दिनों में इस पूरे एरिए को डेकोरेट किया जाता था, कई सारे प्रोग्राम रखे जाते थे, एक तरह से मेला भरा जाता था। और वहाँ ऊपर जो आप व्हाइट मार्बल की चेयर देख रहे हैं ना, वो राजा का सिंहासन हुआ करता था, वहाँ पे दरबार लगता था, नीचे रेड कार्पेट लगता था, और पूरे उसके मिनिस्टर रिलेटिव लोग वहाँ बैठते थे, आम पब्लिक के लिए ये जगह हुआ करती थी। और यहाँ के जो राजा थे ये क्षत्रिय कम्युनिटी से थे, तो इन क्षत्रिय लोगों में एक परंपरा थी, एक रिवाज था, ये लोग ड्यूरिंग द दशहरा फेस्टिवल ये लोग एनिमल को सेक्रीफाइस करते थे, भैंसा होता ना, भैंस का बच्चा, उसकी बलि दी जाती थी यहाँ पे, और उसका जो सर होता था ये सामने चामुंडा माता का मंदिर है वहाँ रखा जाता था, उसी के खून से राजा का तिलक लगाया जाता था, क्योंकि ये परंपरा थी, एक ट्रेडिशन था। तो इस तरह का दशहरा 1974 तक था, जब तक यहाँ के राजाओं के पास में पावर था। अब हालांकि डेमोक्रेसी है तो इस एनिमल सेक्रीफाइस के ऊपर बैन लगा दिया है, और ये दशहरे का जो त्यौहार है इसको भी 3 दिन से घटा के अब 1 दिन का कर दिया है। आज भी यहाँ पे मेला लगता है, राजा आते हैं थोड़ी देर के लिए, लोगों से मिलते हैं, आज भी उनका दरबार लगता है। सामने की तरफ जो आप देख रहे हैं ये किंग पैलेस है, और राइट साइड में है ये क्वीन पैलेस है। अब इन दो पैलेस के अंदर मेन डिफरेंस देखिए, किंग पैलेस ये पूरा ओपन है, विंडोज है, बालकनी है, गैलरी बनी हुई है, जबकि ये क्वीन पैलेस है पूरा जाली लगी हुई है, कि उसका रीजन था कि उस जमाने में जो औरतें थी वो पर्दे में रहती, तो जब कभी भी यहाँ त्यौहार मनाया जाता था तो उन औरतों के देखने के लिए ये छोटे छोटे हॉल्स हुआ करते थे, बाहर का आदमी उनका चेहरा नहीं देख सकता था, लेकिन वुमेन आराम से बाहर देख सकती। यही एक रास्ता आने और जाने का, दूसरा कोई रास्ता भी नहीं है, यहीं से ये किला छोटी छोटी गलियों में डाइवर्ट है, जो 4,000 लोग इसके अंदर रहते हैं तो सारा यहीं से डाइवर्ट होता है। अपन लोग किले में किधर भी पार्ट में घूमने जाएंगे, लेकिन जब बाहर निकलना होगा तो यहाँ से होके ही बाहर जाना होगा। અને હવે આપણે આવી ગયા છીએ કિલ્લાના સૌથી ઊંચા પોઈન્ટ પર કે જ્યાંથી આખું જેસલમેર શહેર દેખાશે। જો સૌથી ઊંચો પોઈન્ટ છે અહીંયા, એક તોપ પણ છે જમાનાની। તો જો તમે અહીંયા આવો છો એટલે કે જેસલમેર ફોર્ટ જોવા માટે, તો સૌથી ઊંચી જગ્યા છે ત્યાં જો ચોક્કસ આવજો, ત્યાંથી તમને અંદાજ આવશે કે આ શહેર કેટલું વિસ્તારમાં છે અને કેટલું મોટું છે। હવે દોસ્તો, જેસલમેર તમે આવો છો અને જેસલમેરમાં રહેવા માગો છો, તો ઘણી બધી હોટલ તમને જેસલમેર સિટીમાં તો મળી જશે, પણ માની લો કે તમારે કંઈક અલગ એક્સપિરિયન્સ કરવો છે, તમારે આ કિલ્લો એની અંદર તમારે રહેવું છે કે ભાઈ રાજા મહારાજાની લાઇફસ્ટાઈલ જીવવી છે, તો આ કિલ્લાની અંદર પણ ઘણી બધી હોટલ છે, લગભગ એપ્રોક્સ 50 કરતાં પણ વધુ એવી હોટલ છે કે જ્યાં તમે રહી શકો છો। સ્વાભાવિક છે કે આ હોટલોનું ભાડું અન્ય જે સિટીમાં હોટલ હોય એની કરતાં થોડું વધુ હશે, પણ એક અલગ પ્રકારનો એક્સપિરિયન્સ તમને મળશે જો તમે અહીંયા રહેવા માંગતા છો। 1925 થી પહેલે એ પૂરા કિલ્લા યહાં કે રાજાઓ કી પર્સનલ પ્રાઇવેટ પ્રોપર્ટી થા, क्योंकि उस समय तक राजा लोग भी फोर्ट के अंदर रहते थे। ये ऊपर जो पैलेस देख रहे हैं ना, फ्लैग लगा हुआ ये है, वो सामने कॉर्नर पे अम्ब्रेला वाला, तो ये लोग यही रहते थे। लेकिन 1925 में यहाँ के राजाओं ने एक बहुत बड़ा डिसीजन लिया, क्योंकि लंबे समय तक ये फोर्ट भी ये पैलेस भी जर्जर हो गए थे, इनको रेनोवेशन की ज़रूरत थी। तब इन्होंने डिसाइड किया, उन्होंने ये किला और ये पैलेस छोड़ दिया और अपने लिए नया पैलेस बनाया फोर्ट के बाहर सिटी के अंदर। तो जब ये लोग उस नए पैलेस में शिफ्ट हुए, तब इन्होंने जो सबसे मेन काम किया वो ये किया कि जो पब्लिक इतने टाइम से जनरेशन बाय जनरेशन अंदर रहती आ रही थी, उन लोगों को ताम्रपत्र के ऊपर लिखकर वो मकान गिफ्ट में दे दिए। तो आज जो लोग फोर्ट के अंदर रह रहे हैं उनके पास में उनका मालिकाना हक है, वो चाहे तो उसको बेच सकते हैं, रेनोवेट कर सकते हैं। और अभी तो पिछले 20-25 साल में ये पूरा किला कमर्शलाइज हो गया है, आप विश्वास नहीं करोगे किले के अंदर कम से कम मोर देन 60 से ज़्यादा होटल और गेस्ट हाउस है, रेस्टोरेंट है, दुकान है भरी भरी। आपको ये कतई फील नहीं होगा कि यू आर इन ए फोर्ट, आपको ऐसा लगेगा कि आप किसी मार्केट में हैं, क्योंकि ये कमर्शियल हो गया है, तो इसलिए लोगों ने ज़्यादातर इसको रेंट पे भी दे दिया है। इस किले की जो सबसे मेन विशेषता है वो ये है कि इसका जो आर्किटेक्ट आप देख रहे हैं ना, इसमें कहीं पे भी
मेटेरियल का प्रयोग नहीं किया गया है, चूना पानी सीमेंट कुछ नहीं मिलाया है। ये बड़े बड़े पत्थर के जो ब्लॉक है इसको इंटरलॉक के जरिए करके ये इंटरलॉकिंग कॉन्सेप्ट में बनाया है 3 किलोमीटर के अंदर। और ये इंटरलॉकिंग कॉन्सेप्ट इतनी शानदार रही है इस किले के लिए क्योंकि जैसलमेर में 2 बार भयंकर अर्थक्वेक आ चुके हैं, लेकिन इस इंटरलॉक से बने किले में कहीं कोई डैमेज नहीं हुआ है क्योंकि इसकी काम यही है कि जब भी अर्थ में थोड़ा बहुत मूवमेंट होता है एक पत्थर दूसरे पत्थर को इतना मजबूती से सपोर्ट करता है उसको गिरने नहीं देता है। आप किला में जो सौथी वधु कोई बाबत हमारे स्पर्शी हुई तो ये छे एने डिजाइन जो तुम थोड़ा जूम कर देखा आ डिजाइन जो है ये खूब मेहनत मांग लेतु काम है। पत्थरों पर आ कोतरणी करवी वर्षों वीती जाए त्यारे आ प्रकार की कोतरणी थती हो तो राजस्थान की आ बड़ी अलग अलग जो वस्तुओं है ये खूब पॉप्युलर है। जो खास कर झूमखा ऑर्नामेंट जो है अँ खूब सस्ता भाव पर मिले एनी डिजाइन पर खास हो जो नवरात्रि में तमने पेरवी गमे लेडीज ने ए प्रकार की वस्तुओं है भाव पर खूब सामान्य हो 100 रुपया 150 रुपया 200 रुपया एवं भाव में तमने अलग अलग वस्तुओं मिली जैसे। जो तमने केटली वस्तुओं देखाड़ो जो डिजाइन जेटली मस्त है कि तमने गमी जाए ઘણી બધી જે મહિલાઓ છે લોકલ મહિલાઓ તો અહીંયા વેચતી હોય છે। તો દોસ્તો મને આશા છે કે રાજસ્થાનના જેસલમેરનો આ કિલ્લો અને આ કિલ્લાનો વિડીયો તેમજ મેં આપેલી માહિતી તમને ઘણી બધી પસંદ આવી હશે અને વિડીયો પણ ગમ્યો હશે। વિડીયો પસંદ આવ્યો તો લાઇક અને શેર કરો અને આવા જ વિડીયો આગળ પણ જોવા માટે મારી યુટ્યુબ ચેનલને સબસ્ક્રાઈબ કરી લો। માની લો કે તમે જો આ વિડીયોને ફેસબુક પર જોઈ રહ્યા છો તો મારા પેજને લાઇક અને ફોલો કરી દો। જય જય દરવી ગુજરાત, જય હિન્દ।